क्या तुम मुझे बता सकते हो कि हुआ क्या था? दरअसल बात यह है कि इस फ्लोर के बॉस के कमरे में 3 स्प्रिगन्स मौजूद थे। क्या स्प्रिगन्स वाकई खतरनाक होते हैं? वो साइज में मिनटोर से बड़े होते हैं। क्या सच में? ये दूसरी बार है जब हम इस डंजन में आए हैं। पहली बार आए थे तब यह कंफर्म किया था कि यहाँ एक ही स्प्रिगन है। उसके बाद सरफेस पर गए ताकि हमले का प्लान बना सके, लेकिन अब ये एक की बजाय 3 है। भले ही डंजन्स दिन भर में बदलते हैं, पर हमें इसकी उम्मीद नहीं थी। मुझे लगता है तुम उनका आसानी से सामना कर पाओगे। मैंने अफवाहें सुनी थी कि एक एडवेंचरर ने फेनरिर को अपना फैमिलियर बनाया है। लगता है वो सच है। हाँ, ऐसा है। चिंता करने की जरूरत नहीं है, हम तुमसे कुछ नहीं पूछेंगे। वैसे भी हम अब सरफेस की ओर आगे बढ़ेंगे और थोड़ा सोएंगे। अच्छा, ऐसी बात है क्या? चिंता की कोई बात नहीं। चाहे जितने भी स्प्रिगन्स आ जाए वो मेरे आगे टिक नहीं पाएंगे। अब तुम सो जाओ, हम कल अपने आगे का सफर जारी रखेंगे। हाँ ठीक है। वो टेम्पेस्ट के लोग सेफली बाहर निकल गए होंगे ना? बहुत ही आराम से। उनके घाव भर गए और माना ठीक हो गया था। जरूर बॉस का यही कमरा होगा। मुझे अंदर नहीं जाना। चलो इन्हें जल्दी से निपटा दे। मैं समझ गया। जब ये साथ है तो घबराना कैसा? मैजिक बैग? मेरे पास आइटम बॉक्स तो है, लेकिन इसे भी लेने में क्या हर्ज है? मैंने इस लड़ाई में कुछ भी नहीं किया। ऐसा लग रहा है मैं कोई चोर हूं जो मौका देख के चौका मार रहा है। लगता है अगले कुछ फ्लोर्स जायंट मॉन्स्टर्स से भरे हुए हैं, उनसे निपटते हैं। अगली बार ना मैं उनसे जरूर लड़ूंगा। आखिर मेरे पास डिफेंस स्किल जो है। बचाओ बचाओ, कोई तो बचाओ, मदद करो। ये लोग मारते हैं मुझे। काम का नहीं है। वैसे ये बढ़िया काम करता है। मास्टर अपना बेस्ट देना। बहुत हुआ, अब ये लो। हम 29th फ्लोर